हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं सब? आई होप आप सब ठीक है। और मैं हूँ संचिता, चली आई आप लोगों के लिए सुबह सुबह नई ब्लॉग लेकर। और मैं थोड़ा सा बाहर निकल रहा हूँ और बाहर देखिए कितना सारा पेड़ है और बहुत ही सुंदर लग रहा है। पूरा ग्रीन ग्रीन लग रहा है और बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो सुबह सुबह नाश्ता तो हो गया और दोपहर के खाना के लिए तैयार कर रहे हैं। और आज थोड़ा बनेगा खस्सी का मीट का छान। जो पैर है उसको बना रहा है, मतलब जो लेग है जो निकल देता है उसको बना रहा है और अच्छा लगती है। तो वो खाने से बहुत मतलब तबीयत ठीक होता है, बहुत ही अच्छा है। और देखिए हमारा चाची बना रहा है, तो देखते रहिए कैसे बना रहे हैं। और इसको थोड़ा सा झोल बनाएंगे और खस्सी का मीट को प्याज देकर तो दोस्तों देखिए टमाटर को थोड़ा फ्राई करके उठा लिया और उसके बाद इसको कस रहा है और अच्छा से बहुत देर से कस के तो आज तक उसके बाद इसको थोड़ा सा ब्राउन कलर हो जाएगा और उसकी तो देखिए उसके बाद आलू भी डाल दिया। तो आलू को थोड़ा कस के गर्म पानी उबल के रख दिया और वही को डाल दिया झोल में। और देखिए पूरा थोड़ा पतला पतला झोल बन जाएगा। और इधर थोड़ा सा रुक के करेला भी फ्राई कर रहा है। तो दोस्तों देखिए मटन का झोल बन के तैयार हो गया और अभी लगा देंगे खाना। तो दोपहर का खाना बन गया, चावल करेला का भुजिया और मटन का झोल। और देखिए इधर केला का पत्ता में हम लोग चावल का खा रहा है। और कैसा लग रहा है वीडियो अच्छा लगेगा तो लाइक जरूर कर दीजिएगा।